हेलो फ्रेंड्स, अनुराधा ओडिया टिप्स चैनल को आपण मानक बहुत बहुत स्वागत। जदिओ थंडा एवं काश को भल करने अनेक प्रकार मेडिसिन उपलब्ध, किंतु जदि आपण गर्भवती अटंती तेबे मेडिसिन खाइबा परिवर्ते आपण प्राकृतिक उपचार बा घरोई उपायर सहाय्य नेबा उचित। शीत ऋतु आरंभ हो सारी एवं एही ऋतु रे थंडा एवं काश एक साधारण कथा। थंडा समय रे अनेक लोक मेडिसिन बा औषध खाई थांती, किंतु जदि आपण गर्भवती तेबे ताहा करिबा संभव होई न थाए। प्रायतः जे कोनोसी मेडिसिन सेवन करिबा समय रे प्रत्येक गर्भवती महिला मन रे बहुत भय थाए कि यही मेडिसिन बा औषधर प्रभाव तांकर जन्मित संतान उपरे कौनसी खराब प्रभाव पकाइब कि, किंतु आपण डाक्टर को पचारि किछि सरल घरोई उपचार नहीं पारिबे। तो चलंतु आजिर एई वीडियो रे आमे जानिबा सेई सबु घरोई उपचार विषय रे। स्वास्थ्य विशेषज्ञ मैंने यहाँ विश्वास करती जे गर्भावस्था थंडा एवं काश बेले बेले पिला प्रभावित करें। गर्भधारण प्रथम मासरे जदि महिला अधिक ज्वर हुए तेबे यह शिशुर जन्मगत रोग हबार आशंका को अधिक बढ़ाई दे थाए। यह व्यतीत जदि महिला श्वासक्रिया संक्रमण हुए बा श्वासनली संक्रमित हुए तेबे मध्य यह गर्भस्थ शिशु उपरे खराब प्रभाव पकाई पारे। एपरि परिस्थिति में मुझे आपको किछि टिप्स कहवाक जाउछि जहाँ प्रेग्नेंसी समय रे बा जदि आपण को गर्भावस्था थंडा हुए तेबे आपण को औषध खाया पड़ेगा नहीं। आपण सहज पदक्षेप ग्रहण करी थंडा बा काशरू रक्षा पाई परिबे। तो चलंतु जानिबा सेई सबु पदक्षेप गुड़िक। प्रथमटी होछि डिहाइड्रेशन। सर्वाधिक परिमाण में पानी पियतु। आपण पानी पीवा बेले जदि अनुभव करूनांती बा आपण को शोष लागुने तेबे मध्य आपण निश्चय मात्रा पानी पियतु। दिन को पाखापाखि 8 ରୁ 10 ग्लास पर्यंत पानी पियतु। पानी पीवा द्वारा आपण गलार जंत्रणा हब नाही। ता छड़ा आपण बाष्प मध्य नहीं पारिबे। बाष्प नेबा मध्य एही समय मध्य बहुत साहाय्य करथाए। बाष्प ग्रहण करिले छाती रे जमा होइतिबा काश बहुत सहजरे बाहर कर दिया जाए। बाष्प नेबा बेले गरम पानी पात्र ठारू किछि दूर रे रहंतु। ता छड़ा एही समय विश्राम मध्य गुरुत्वपूर्ण। जदि आपण थंडा काश किबा ज्वर रे पीड़ित अछंती तेबे यह अधिक जरूरी जे आपण अधिक परिश्रम करंतु नाही एवं विश्राम नियंतु। एही समय मध्य आपण शरीर पई विश्राम अत्यंत गुरुत्वपूर्ण। ता छड़ा आपण गार्गल मध्य करि परिबे। थंडा काश किबा गला जंत्रणा हेले उषुम पानी रे लुण सहित गार्गल करिया द्वारा आपण को बहुत मात्रा रे आराम मिलि थाए। यह व्यतीत यह गला जंत्रणा को मध्य ह्रास करि थाए। दिन को प्राय 3 ରୁ 4 थर पर्यंत गार्गल करंतु। यह आपण को बहुत परिमाण रे आराम प्रदान करिवो। ता छड़ा आपण महू एवं लेंबू मध्य नहीं पारिबे। महू एवं लेंबू रे अनेक परिमाण रे पोषक तत्व थाए। महू एवं लेंबू मिसिले उषुम पानी पीवा द्वारा शीतरु मध्य मुक्ति मिलि थाए। तेबे चलंतु एबे जानिबा कि गर्भावस्था थंडा एवं काश होबार आशंका आपण किपरि ह्रास करि परिबे। जदि आपण गर्भवती अछंती तेबे यह जरूरी कि आपण किछि सतर्कता अवलंबन करंतु जहा द्वारा आपण को थंडा एवं काश न हुए एवं यार आपण शिकार न होंती। एथि पई आपण को क्रमागत भाव में हाथ को सफा रखंतु जहा द्वारा कि आपणकर शरीर रे कोनोसी जीवाणु आपण भीतर को प्रवेश करि परिबो नाही। ता छड़ा आपण थंडा किंबा ज्वर थिबा लोकन ठारू दूरता रखंतु। जदि आपणकर घरे परिवार रे बा आपणको पड़ोसी बा कोनोसी बंधु आपणको घर आसिचंती एवं से मानको थंडा बा ज्वर होइछि तेबे आपण तांकठारू दूरता अवलंबन करंतु। सुस्थ बा डाएट ग्रहण करंतु जहा द्वारा आपणकर इम्यूनिटी बा प्रतिरक्षा प्रणाली शक्तिशाली हेबो। ता छड़ा शरीर को शक्ति करने पाई एवं रोग सहित लड़िया पाई शरीर को विश्राम मध्य दियंतु। सामग्रिक भाव में स्वास्थ्य वृद्धि करिया को व्यायाम मध्य करंतु। व्यायाम न करि पारचंती ताहाले सकाळे बा संध्या बेले आपण पाखापाखि 15 ରୁ अध घंटा पर्यंत निश्चय मॉर्निंग वॉक बा वॉक करंतु। सर्वाधिक परिमाण में पानी पियंतु जहा द्वारा आपणकर रोग प्रतिरोधक शक्ति वृद्धि पाइबो। ता छड़ा आपण हळदी वाला क्षीर मध्य राति रे उषुम करके पी पारिबे जहा द्वारा आपणकर रोग प्रतिरोधक शक्ति वृद्धि पाइबो। ता छड़ा आपण अन्य सबु घरोई उपचार जेमिति कि एही समय रे रसुण तेल यूज करि पारिबे बा नडिया तेल यूज करि पारिबे बा सकाळ उठिकी लेंबू पानी मध्य पी पारिबे। एसबु द्वारा मध्य आपण को बहुत अधिका सहाय्य मिलिबो। मु आशा करूछि कि एई भिडियोटी आपण को भल लागिथिबो। जदि एई भिडियोटी भल लागिथाय ता लाइक करिवे एवं अन्य मानक सहित मध्य शेयर करिवे। आउ एक नुआ भिडियो रे पुणी थर देखा हबो। हेतले पर्यंत विदाय दियंतु। स्टे हेल्दी एंड स्टे हैप्पी।